अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हर घर में अद्वियात के साथ विक्स वेपोरब का होना लाजमी सी बात है और हम सबको पता है कि ये मरहम मुख्तलिफ इकसाम के दर्द में आराम पहुंचाता है। मैं आज आपको विक्स के इस्तेमाल का तरीका बताऊंगी। वेपोरब जो है ये बड़ों के लिए है और अगर आपके घर में बच्चे हैं तो कोशिश करें बेबी रब का इस्तेमाल करें। स्टीम इनहेलर के थ्रू हम विक्स को कैसे इस्तेमाल करेंगे आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अभी जो है मैं स्टीम इनहेलर को ओपन करूंगी, इसको हम अनबॉक्स करेंगे। इसके अंदर दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट इसका ये है इसका दूसरा पार्ट और इस बॉक्स के अंदर बाकी पेपर पड़े हुए हैं जो कि ये इनहेलर यूज़ करने के मेथड को बताते हैं। इसके अंदर एक और चीज़ है जो कि वेपो पैड होते हैं, ये रिफिलेबल होते हैं। अभी जो है सबसे पहले मैं इसके अंदर पानी डालूंगी। पानी गर्म पानी है। अब मैंने वेपोर पैड जो है उसको ओपन कर लिया है। ये इस तरह का होता है, आप देख सकते हैं वीडियो में। इसको इसके अंदर डालूंगी। अब मैं इसको क्लोज़ करूंगी। इसको अपने अच्छे से टाइट करके क्लोज़ करना है और क्लोज़ करने के बाद अब आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इजी मेथड है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।